अक्सर हम हिप्पो को एक खतरनाक और गुस्सैल जानवर मानते हैं जो कि सच में खतरनाक होता है और सामने आने वाले किसी भी जीव को नहीं छोड़ता। लेकिन सब हिप्पो ऐसे नहीं होते। हिप्पो की एक स्पीशीज होती है जिसे पिग्मी हिप्पो कहते हैं, जो बहुत ही ज्यादा शांत होते हैं। ये हिप्पोज आकार में भी काफी छोटे होते हैं। इनका वजन सिर्फ 180 से 250 किलो तक होता है और लंबाई भी आम हिप्पो से काफी कम होती है। इनकी बड़ी बड़ी आंखें और गोल चेहरा इन्हें और भी प्यारा बना देता है। थाईलैंड के एक जू का बेबी पिग्मी हिप्पो इन दिनों काफी वायरल हुआ है और उसकी क्यूटनेस ने सबका दिल जीत लिया। अगर आपको मौका मिले तो क्या आप इस बेबी हिप्पो को पालना चाहेंगे?